हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे टर्बो सी प्लस प्लस में माउस वर्क नहीं हो बोले तो उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं बोलकर। यहाँ पर देखो मेरा माउस ही वर्क नहीं हो रहा है। यहाँ पर देखो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर देखो मेरा माउस ही वर्क नहीं हो रहा है। इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं बोलकर। बहुत आसान है इसको सॉल्व करने के लिए। तुम्हारा कीबोर्ड तो वर्क होगा ना, तुम्हारे कीबोर्ड में तुम अल्ट दबाकर स्पेस दबाओ, अल्ट स्पेस दबाओ। अल्ट स्पेस दबाने के बाद तुम्हारे सामने ऐसा आएगा रिपेंट डेस्कटॉप पर, उस पर एंटर दबाओ। अब और एंटर दबाओ, और एंटर दबाने के बाद अब देखो अब कीबोर्ड अब माउस वर्क होगा। देखो अब मैं रन करूंगा, अब देखो माउस वर्क। अब और एक बार रन करे तो यह वर्क नहीं हो रहा। अब ये वर्क नहीं हो तो अल्ट स्पेस दबाओ और एंटर दबाओ, अब वर्क होगा। देखो तो माउस यहाँ पर देखो रन करूंगा, सर्च पर क्लिक करूंगा, अब देखो रन। तुम्हारे पास अल्ट स्पेस दबाने के बाद भी तुम्हारे पास रिबन डेस्कटॉप नहीं आया बोलते हो, तुम अल्ट एफ भी दबा सकते हो। अल्ट एफ दबाने के बाद पर लेफ्ट एरो से तुम ऐसा जाकर उस एंटर दबाओ, बस उसको ऐसा कर तुम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तुम टर्बो सी में, टर्बो सी प्लस में तुम्हारा माउस का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ ना, नहीं हुआ तो मेरे को कमेंट बॉक्स में तुम पूछ सकते हो। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।